إن الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال الله تبارك وتعالى في موضع آخر ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم حمد و ثنا بڑائی بزرگی کبریائی اسی اللہ خالق کائنات مالک ارض و سما رب ذوالجلال کے لیے لائق و زیبا ہے لاکھوں کروڑوں درود و سلام ہوں میرے اور آپ کے آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. محترم حاضرین، دور حاضر کے اندر آج اخلاق و کردار کا جنازہ اٹھایا جا رہا ہے. ہر طرف بد اخلاقی، بد کرداری، بے حیائی، جھوٹ، بہتان، غیبت، غالی گلوچ، یہ ساری چیزیں عام ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں. ان ساری چیزوں کے اسباب میں سے ایک بڑا سبب ہمارا اپنی زبانوں کا غلط استعمال ہے. حضرات، اس بات میں کوئی شک نہیں ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم انسانوں کو بے شمار نعمتوں سے نوازا، اور یہ نعمتیں اتنی زیادہ ہیں، اتنی کثرت کے ساتھ ہیں کہ بندہ اگر ان نعمتوں کو شمار کرنا چاہے، گننا چاہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمتوں کو گن نہیں سکتا. اللہ رب العالمین نے خود فرمایا وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، میرے بندوں اگر تم میری نعمتوں کو شمار کرنا چاہو، اگر تم میری نعمتوں کو گننا چاہو، تو تم میری نعمتوں کو گن نہیں سکتے. کتنی نعمتوں سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں نوازا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے آسمان کو ہمارے لیے چھت بنایا، زمین کو فرش بچھونا بنایا. اللہ تعالیٰ نے ہوائیں چلائیں، پہاڑ نصب کیے، درخت اگائے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے آسمان سے بارش کو نازل کیا، زمین پہاڑ کر کے ہمارے لیے اناج کا انتظام فرمایا. بہت ساری نعمتیں. خود ہم اپنے جسموں کی طرف نظر ڈالیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی قیمتی نعمتیں ہمیں نظر آتی ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے عقل و دماغ دیا، سوچنے سمجھنے کی صلاحیت دی. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہاتھ پیر دیے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہماری آنکھوں کی روشنی دی، آنکھوں میں دیکھنے کی طاقت دی، سونگھنے کی طاقت، محسوس کرنے کی طاقت. یہ ساری نعمتیں اتنی قیمتی ہیں، اتنی قیمتی ہیں کہ دنیا کی دولت اس کا مقابلہ نہیں کر سکتی. دنیا کی دولت ان نعمتوں کا مقابلہ کر ہی نہیں سکتی. اور یاد رکھیں، ان نعمتوں کی قدر انہی لوگوں کو ہوتی ہے، یا ان نعمتوں کا احساس ان لوگوں کو ہوتا ہے جن لوگوں کے پاس یہ نعمتیں نہیں ہیں.
हमारे पास आँख है, अल्लाह तबारक व तआला ने हमारे आँखों में देखने की सलाहियत बख्शी, लेकिन इस नेमत की कदर हमारे पास नहीं है। उन लोगों से पूछिए कि ना आँख की कीमत क्या है, कदर क्या है, जो लोग पैदाइशी अंधे हैं, देखने की सलाहियत उनके अंदर नहीं है, वो किसी चीज़ को देख नहीं सकते। तो मेरे भाइयों, अल्लाह तबारक व तआला की जो नियामतें हैं यकीनन बड़ी कीमती नियामतें हैं, और दुनिया की दौलत इन नियामतों का मुकाबला नहीं कर सकती। इसी तरह अल्लाह तबारक व तआला की इन कीमती नियामतों में से एक बड़ी कीमती नियामत ज़ुबान। ज़ुबान क्या है? ज़ुबान जिस्म के आज़ा का एक छोटा सा हिस्सा है, जिस्म का एक अज़ू है, एक टुकड़ा है। ये जिस्म में बड़ा छोटा सा टुकड़ा है, लेकिन इसकी कदर, इसकी कीमत, इसकी अहमियत जिस्म के दूसरे अज़ा से बढ़ कर के है। ज़ुबान की कदर जिस्म के दूसरे अज़ा से बढ़ कर के है। इंसानी जिस्म के अंदर ज़ुबान की हैसियत एक सरदार के मानिंद है। ज़ुबान जितनी छोटी चीज़ है, इसके कारनामे भी इतने बड़े बड़े हैं, कारनामे बहुत बड़े बड़े हैं। ये चीज़ छोटी है, लेकिन इसी ज़ुबान के इस्तेमाल से इंसान नेकियों के पहाड़ को जमा कर सकता है। इसी ज़ुबान के सही इस्तेमाल से इंसान जन्नत का मुस्तहिक बन सकता है, तो इसी ज़ुबान के गलत इस्तेमाल की वजह से इंसान जहन्नम का भी मुस्तहिक बनता है। इसीलिए मज़हब इस्लाम ने अपने मानने वालों को अपनी ज़ुबान का सही इस्तेमाल की तालीम दी है, और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बार बार अपनी उम्मत को ज़ुबान के सही इस्तेमाल पर उभारा है। हत्ता कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन लोगों को जन्नत की गारंटी दी जो लोग अपनी ज़ुबान के सही इस्तेमाल की गारंटी देते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन यज़मिल्ली मा बैन दिहयै व मा बैन रिजलै अज़मिल्लहुल जन्ना। जो कोई शख्स मुझे दो चीज़ों के सही इस्तेमाल की गारंटी देता है, ज़मानत देता है, मैं उसे जन्नत की ज़मानत देता हूँ, जन्नत की गारंटी देता हूँ। फरमाया, पहली चीज़ ज़ुबान, दूसरी चीज़ शर्मगाह। ये दो चीज़ें ऐसी हैं, अगर बंदा ये गारंटी दे दे कि इसको वहीं पर इस्तेमाल करूँगा जहाँ पर अल्लाह और उसके रसूल ने इस्तेमाल करने का हुक्म दिया है, और हर उस रास्ते से, हर उस जगह से बचूँगा जहाँ पर अल्लाह उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रुकने का हुक्म दिया है, तो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे लोगों को बशारत दी कि वो लोग जन्नत में दाखिल होंगे। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लोग किसकी वजह से ज़्यादा जन्नत में दाखिल होंगे? वो कौन से आमाल हैं जिसकी वजह से लोग कसरत के साथ जन्नत में दाखिल होंगे? तो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तक़वल्लाह व अहसनुल खुल्क। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह तबारक व तआला का डर, अल्लाह तबारक व तआला का तकवा और अच्छे अखलाक की वजह से बहुत सारे लोग जन्नत में दाखिल होंगे। फिर पूछा गया, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फिर लोग जहन्नम में किस वजह से ज़्यादा दाखिल होंगे? तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ज़ुबान और शर्मगाह के गलत इस्तेमाल की वजह से। ये दो चीज़ें ऐसी हैं मेरे भाइयों, जिसके इस्तेमाल में अक्सर लोग कोताही कर बैठते हैं, बहुत जल्द फिसल जाते हैं। ज़ुबान के मामले में भी इंसान बहुत जल्द फिसल जाता है, और नफ्सानी ख्वाहिशात, शर्मगाह के इस्तेमाल के मामले में भी इंसान बहुत जल्द फिसल जाता है। इसीलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इसके हिफाजत की गारंटी दो, तुम्हें जन्नत की गारंटी मिलेगी। ज़ुबान की बड़ी अहमियत है, बड़ी अहमियत है। हज़रत उतबा बिन आमिर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि एक मरतबा मैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर हुआ, और मैंने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नजात कैसे हासिल होगी, जन्नत में मैं कैसे दाखिल होऊंगा? तो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अपनी ज़ुबान को काबू में रखो, अपनी ज़ुबान पर कंट्रोल करो, और उसको वहीं पर इस्तेमाल करो जहाँ पर इस्तेमाल करना हो। और इसी तरह फरमाया, फारिग औकात में अपने घर को लाजिम पकड़ो, यानी गली कोचों, बाज़ारों में, सड़कों पर घुमा फिरा ना करो। अगर वक्त में खाली मिलता है, अपनी फैमिली के साथ, अपने बीवी बच्चों के साथ उस वक्त को गुजारने की कोशिश करो, और जब रात में सारे लोग सो जाएं, तुम तन्हाई में हो, ऐसे मौके पर अपने गुनाहों को याद करके अल्लाह तबारक व तआला के सामने आंसू बहाओ, तुम्हें नजात मिल जाएगी। मेरे भाइयों, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी तालीम
इस तालीम को हम अपने सामने रखें और अपनी हालतों का जायज़ा लें तो हमें मालूम होगा कि नौजवानों का तबका तो अलग रहा, बल्कि बड़े बूढ़े लोग जिन्हें अपनी उम्र के एक बड़े हिस्से के गुज़र जाने का अफसोस होना चाहिए और नेकियों से महरूम रहने का अफसोस होना चाहिए, वो लोग नमाज के बाद मस्जिदों में बैठकर, मस्जिदों से बाहर निकल करके गली कोचों में, चबूतरों पर, कट्टों पर बैठ करके, रोड के किनारों पर, तालाब के किनारों पर बैठ करके एक दूसरे की इज्जत को उछालते हैं, एक दूसरे की इज्जत को उछालते हैं। थोड़ा बहुत भी वक्त मिल जाए तो वहाँ पर गपशप की मजलिस शुरू हो जाती है और ज़ुबान का गलत इस्तेमाल शुरू हो जाता है। मेरे भाइयों, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान मुझे याद आता है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, नेअमतैन मग़मूनुन मिन्हुमा कसीरुन मिनन्नास, अस्सेहत वल फराग। दो तरह की नियामतें ऐसी हैं जिसके मुतालिक अक्सर लोग गफलत में पड़े हुए हैं, उससे फ़ायदा नहीं उठाते बल्कि उसका गलत इस्तेमाल करते हैं। फरमाया अस्सेहत वल फराग, पहली नियामत सेहत है, तंदुरुस्ती है। अल्लाह तबारक व तआला ने, अल्लाह का फजल व एहसान है कि अल्लाह ताला ने बड़ी ख़तरनाक बीमारियों से हमें महफूज रखा है। आप हॉस्पिटल का चक्कर काटें, ऐसे बहुत सारे हॉस्पिटल आपको मिलेंगे जहां पर मरीज़ महीनों से बेड पर गिरे हुए हैं, महीनों से गिरे हुए हैं, ख़तरनाक बीमारियों में मुब्तला हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सेहत यह ऐसी नियामत है जिसके मुतालिक अक्सर लोग गफलत का शिकार हैं। सेहत है, तंदुरुस्ती है, चल फिर सकते हैं, खा पी सकते हैं, उठ बैठ सकते हैं, अपनी मर्ज़ी से आ जा सकते हैं, ऐसे मौके पर इबादत नहीं करेंगे, ऐसे मौके पर इबादत नहीं करेंगे, क्योंकि सेहत को अय्याशी में गुजारना। इबादत कब करेंगे? जब घुटनों में दर्द शुरू हो जाएगा। इबादत कब करेंगे? जब कमर में दर्द शुरू हो जाएगा। इबादत कब करेंगे? जब औलाद उनकी बात मानने से इनकार करने लगेगी, उनको धुतकारा जाने लगेगा, तो उस वक्त उन्हें अल्लाह तबारक व तआला याद आता है। याद रखिए, जवानी में जो इबादत की जाती है अल्लाह तबारक व तआला को बड़ी पसंदीदा इबादत। इसीलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रोज़े क़यामत जब अल्लाह के अर्श के साए के अलावा कोई साया नहीं होगा, ऐसे मौके पर अल्लाह तबारक व तआला सात तरह के खुश नसीब लोगों को अपने साए तले जगा देगा, उसमें से एक वो नौजवान भी होगा, अशाबुन नशा फी इबादतिल्लाह, जिसकी जवानी अल्लाह तबारक व तआला की इबादत में गुजरी हो। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान मैं सुना रहा था कि दो तरह की नियामतें ऐसी हैं जिसके मुतालिक अक्सर लोग गफलत का शिकार हैं, उसका सही इस्तेमाल नहीं करते। एक सेहत है, तंदुरुस्ती है, और दूसरा फराग, खाली औकात। थोड़ा बहुत हमें वक्त खाली मिल जाता है तो हम क्या करते हैं? कोई गेम खेल रहा है, कोई फेसबुक में उंगली कर रहा है, कोई व्हाट्सअप पे उंगली कर रहा है, कोई यूट्यूब पे ऐसी वैसी चीज़ें देख रहा है। मेरे भाइयों, थोड़ा बहुत वक्त मिला है, उस वक्त के अंदर हम अपने आप को फ़ायदा पहुँचाने वाली कोई चीज़ कर सकते हैं, अल्लाह तबारक व तआला का जिक्र कर सकते हैं, कुरान मजीद की तिलावत कर सकते हैं, नफिल नमाज का अहतमाम कर सकते हैं, लेकिन नहीं, हमारे अवकात हमेशा ज़ाय होते हैं। और एक बात ये भी याद रखें, सही बुखारी की रिवायत है, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इंसान कभी गफलत में, बेखबरी में उसकी ज़ुबान से ऐसे अल्फाज निकल जाते हैं और वह अल्फाज अल्लाह तबारक व तआला को इतना पसंद आते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला उस बंदे को इतना बुलंद मकाम देता है, इतना बुलंद दर्जा देता है कि रोज़े महशर वो बंदा अपने उस मकाम को देख करके परेशान हो जाता है, ताज्जुब में पड़ जाता है कि इतना बड़ा मुकाम मुझे कैसे मिला। बस एक जुमला उसके मुंह से निकला, उसे खबर भी नहीं है, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला को जुमला इतना पसंद आया, वो बात इतनी पसंद आई कि अल्लाह ने उसके मुकाम को इतना बुलंद कर दिया। तो दूसरी तरफ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कभी इंसान बेख्याली में, गफलत में ऐसे जुमले अपनी ज़ुबान से निकाल देता है, अल्लाह तबारक व तआला को वो जुमले इस कदर नापसंद होते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला उस बंदे को जहन्नम के दलदल में ढकेल देता है। इसीलिए जब भी बात करें, सोचें, सोच करके बोलें। और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये भी फरमान सुन लें, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाह के नज़दीक सबसे नापसंदीदा है वो शख्स जिसकी गंदी ज़ुबान की वजह से लोगों ने उसका साथ छोड़ दिया। तो भाई, वो तो बहुत गंदे गंदे गालियाँ देता है, वो बुरे बातें करता है, वो आदमी की ज़ुबान सही नहीं है, अगर इस तरह से लोग उससे कटते जाएँ तो याद रखें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये भी सही बुखारी की रिवायत है, कि ऐसा आदमी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के नज़दीक सबसे नापसंदीदा।
इसीलिए ज़ुबान का सही इस्तेमाल करें। तो मेरे भाइयों, आइए मैं आपके सामने ज़ुबान की कुछ हलाकतें या आफतें या फिर ज़ुबान के ज़रिए से जो गलत इस्तेमाल आज माशरे के अंदर होता है उसकी चंद किस्में आपके सामने बताकर अपनी बात को मैं ख़त्म करूँगा। ऐसे तो ज़ुबान की जो आफतें हैं उसकी फहरिस्त बहुत लंबी है, एक ही वक्त में वो सारी चीज़ों को बयान करना नामुमकिन है, लेकिन आज माशरे के अंदर जो चीज़ ज़्यादा आम है उसी के मुताबिक आपके सामने बातें रखने की कोशिश करूँगा। पहली चीज़ जो ज़ुबान के ज़रिए से या ज़ुबान का गलत इस्तेमाल माशरे के अंदर होता है वो है फजूल बकवास, इधर उधर की बातें, टाइम पास ज़ुबान के ज़रिए। और ये चीज़ माशरे के अंदर बहुत आम है और लोग इसको फैशन समझते हैं। दो चार लोग मिल गए, अब बैठ करके घंटों घंटों जो है बात कर रहे हैं, इधर उधर की स्टोरियाँ, इधर उधर की कहानियाँ, सच्ची झूठी बातें, सारी चीज़ें उसके अंदर किसी की गीबत भी होती है, उसके अंदर किसी पर इल्ज़ाम भी होता है, बोहतान भी होता है, और इसी तरह उसके अंदर गाली गलौज भी होती है। वो सारी चीज़ें लेकर बैठ जाते हैं, घंटों घंटे उनकी बातें चलती हैं, ख़त्म नहीं होती, और इसको लोग फैशन समझते हैं और बड़ा हल्का समझते हैं। याद रखिए, बड़ी ताज्जुब की बात है, बड़ा हल्का समझते हैं, हालांकि ये चीज़ इंसान को जहन्नम तक ले जाने के लिए काफ़ी है। सूरह मुदस्सिर का आप मुताला करें, अल्लाह तबारक व तआला ने सूरह मुदस्सिर के अंदर जन्नती और जहन्नमियों के दरमियान होने वाले एक छोटे से मकालमे का जिक्र किया है। फी जन्नती यतसाअलून अनिल मुजरिमीन मा सलककुम फी सकर। जब सारे जन्नती जन्नत में चले जाएंगे, सारे जहन्नमी जहन्नम के अंदर दाखिल हो जाएंगे, तो जन्नती अल्लाह तबारक व तआला से गुजारिश करेंगे कि अल्लाह, हम जहन्नमी से कुछ बात करना चाहते हैं, इजाज़त मिलेगी? तो जन्नती अपने बाला खानों, अपने महल्लात की शानदार खिड़कियों से खड़े होकर के जहन्नमियों को आवाज़ देंगे, सवाल करेंगे, मा सलककुम फी सकर, ऐ जहन्नमियों जवाब दो, बताओ तुम्हें जहन्नम के अंदर किस चीज़ ने डाला है। अब देखिए कुरान मजीद का उसलूब कैसा है, अब अल्लाह तबारक व तआला खुद जहन्नमियों के मुंह से ये चीज़ बतलाएगा कि जहन्नमी जहन्नम के अंदर क्यों दाखिल हुए, जहन्नमी जहन्नम के अंदर क्यों दाखिल हुए हैं। वो जहन्नम में दाखिल होने के असबाब को खुद जहन्नमी अपनी ज़ुबान से बयान करेंगे। क्या कहेंगे? जब जन्नती सवाल करेंगे, मा सलककुम फी सकर, बताओ तुम्हें किस चीज़ ने जहन्नम में दाखिल किया है, तो जहन्नमी आवाज़ देते हुए कहेंगे, आलू लम नकुम मिनल मुसल्लीन, सुन लो, हम दुनिया के अंदर नमाज नहीं पढ़ते थे, नमाज का एहतमाम हमारे अंदर नहीं था, हम लोग अजान की आवाज़ तो सुनते, हैया अलस्सलाह, आओ नमाज की तरफ, हैया अलल फलाह, आओ कामयाबी की तरफ, लेकिन हमें हमारी कामयाबी अपने कारोबार में नज़र आती, अपने बिजनेस में नज़र आती, अपने दोस्त अहबाब के अंदर नज़र आती, होटलों में बैठ करके गपशप करते, मोबाइल पर हम अपना वक्त ज़ाय करते, लेकिन नमाज के लिए हम नहीं आते थे, मुअज्जिन का जवाब नहीं देते थे, लम नकु मिनल मुसल्लीन वलम नकु नुतइमुल मिस्कीन, और हम मिस्किनों को खाना नहीं खिलाते थे, वकुन्ना नखूदु मअल खाइदीन। जहन्नमी कहेंगे कि हम दुनिया के अंदर बेकार किस्म की मजलिसों में बैठ करके, बेकार किस्म के लोगों के साथ बैठ करके, बेकार किस्म की बातों में मशगूल रहा करते, अपने औकात को ज़ाया करते थे। तो मेरे भाइयों, जहन्नम में दाखिल होने का एक सबब अपने औकात को ज़ाया करना भी है। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में एक आदमी का इंतकाल हुआ, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में एक आदमी का इंतकाल हुआ, तो एक आदमी मैयत की जानिब खड़ा हुआ था और उस मैयत को मुखातब करके कहता है, अबशर बिल जन्ना, तू बड़ा खुश नसीब है, तू बड़ा अच्छा इंसान था, तेरे लिए जन्नत की बशारत है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहीं पर खड़े हुए थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अवला तदरी फलअल्लहु तकल्लम फीमा ला यअलीहि औ बखिल बिमा ला यनफा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि तू ये कैसे कह सकता है कि ये मरने वाला जन्नत में दाखिल होगा, हो सकता है उसने दुनिया के अंदर अपनी ज़ुबान से कोई ऐसी बात कही हो जिसमें उसका कोई फ़ायदा ना हो, बेकार बात की हो, औ बखिल बिमा ला यनफा, या किसी ऐसी चीज़ के सदका करने से बखीली की हो, कंजूसी की हो, जिसके सदका कर देने, खर्च कर देने से उसका कोई नुकसान ना हो। अल्लाह, सोचने का मुकाम है,
अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में इंतकाल हुआ। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सामने मौजूद हैं, अल्लाह के नबी पर ईमान लाने वाला है, इसके बावजूद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि तुम कैसे कह सकते हो कि ये जन्नत में दाखिल होगा। हो सकता है दुनिया के अंदर उसने कोई बेकार किस्म की बात की हो, या उसने ऐसे माल को सदका करने से कंजूसी की हो जिसके खर्च करने से उसका कोई नुकसान ना हो। तो मेरे भाइयों, बार बार अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को ज़ुबान के सही इस्तेमाल की तरगीब दिलाई है। ज़ुबान के गलत इस्तेमालात में से एक गीबत करना भी है। गीबत भी ज़ुबान का गलत इस्तेमाल। गीबत क्या है? गीबत किसी के पीठ पीछे उसकी बुराई को बयान की जाए, और ये चीज़ भी आज माशरे के अंदर बहुत ज़्यादा आम है। दो लोग आपस में मिल जाएं, तीसरे की इज्जत उछलना शुरू, तीसरे की बुराइयां शुरू। मेरे भाइयों, एक बात बड़ी ताज्जुब होती है इस बात पर कि लोग अपनी कम फिक्र करते हैं, लोगों की ज़्यादा फिक्र करते हैं। फला आदमी कैसा है उसके मुतालिक बहुत ज़्यादा गुफ्तगू होगी, लेकिन मैं कैसा हूँ, मेरे अमाल कैसे हैं, इसके मुतालिक कोई परवाह नहीं है। याद रखिए, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, फला तज़िरु वाज़िरतुन विज़्र उख़्रा, रोज़े क़यामत कोई शख्स किसी दूसरे शख्स का बोझ नहीं उठाएगा। मैं बुरा हूँ, मैं मेरा बोझ मैं खुद उठाऊँगा। आप बुरे हैं, आपका बोझ आप खुद उठाएंगे। आप नेक हैं, नेकी आपको मिलेगी। मैं नेकी करूँगा, नेकी मुझे मिलेगी। लेकिन मैं आपकी गीबत करूँ, आप मेरी गीबत करें, इसमें अपने नामे आमाल में गुनाह भरने के अलावा कोई दूसरा रास्ता नहीं है। तो गीबत ये बहुत बुरी चीज़ है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा इकराम से सवाल किया, हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रावी हदीस हैं, फरमाते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमसे सवाल किया, अतदरून मल गीबा, मेरे साथियों जानते हो गीबत क्या है? गीबत किसको कहते हैं? हमने कहा अल्लाह व रसूल आला, अल्लाह उसके रसूल बेहतर जानते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बार बार अपने सवाल को दोहराया तो हमने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद आखिर में जवाब दिया और कहा कि गीबत यह है कि तुम अपने भाई का तस्किरा उसके पीठ पीछे इस अंदाज में करो कि जब उसे पता चले तो उसे नागवारी महसूस, उसकी कोई बुरी बात, उसके किसी आयब को तुम दूसरों के सामने बयान करो। सहाबा इकराम ने सवाल किया, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो बुराई उसकी बयान की जा रही है, अगर वह बुराई उसके अंदर मौजूद हो, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अगर वो बुराई उसके अंदर मौजूद है तभी वो गीबत है, अगर वो बुराई उसके अंदर मौजूद नहीं है जो उसकी बुराई तो बयान करते हो, तो फिर ये गीबत से बढ़ करके उससे आगे निकल जाने वाली चीज़ तोहमत है। इसीलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बार बार गीबत से या ज़ुबान के गलत इस्तेमाल से अपनी उम्मत को रोका है। एक मरतबा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के गुज़रे में बैठे हुए हैं, हज़रत हफ्सा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा एक बर्तन में कुछ खाने की चीज़ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजती है। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को गुस्सा आ जाता है, दोनों आपस में शौकन थी, आज मेरे पास अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारी है, इसके बावजूद हफ्सा ने खाने की चीज़ कैसे भेजी? गुस्सा आ गया, उस बर्तन को उठा करके ज़मीन पर पटक दिया, तोड़ दिया, और हफ्सा की शान में कुछ नाज़ेबा अल्फाज कहे कि हफ्सा तो नूज़बिल्लाह गिड्डी है, फला है, ऐसी है, वैसी है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कान में जैसे ही अल्फाज पढ़ते हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा मारे गुस्से के सुर्ख हो जाता है, लाल हो जाता है, और कहते हैं आयशा तुमने अपनी ज़ुबान से ऐसे अल्फाज निकाला है, अगर इन अल्फाज को समंदर में डाल दिया जाए तो सारा समंदर का पानी कड़वा हो जाए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया, जाओ हफ्सा से माफ़ी मांगो, और तुमने उसका बर्तन तोड़ा है उसके लिए दूसरा बर्तन का इंतज़ाम करो। और इसी तरह हज़रत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब मैं मेराज पर गया तो जब जहन्नम की सैर कराई गई तो मेरा गुज़र जहन्नमियों के एक ऐसे तबके पर से हुआ जिनके नाखून पीतल के थे, जिनके नाखून पीतल के थे, और वो अपने नाखून से अपने ही चेहरे को नोच रहे थे, अपने ही चेहरे को नोच रहे थे। मैंने जिब्राइल से पूछा, ये जिब्राइल ये कौन लोग हैं जिन्हें इस तरह दर्दनाक सज़ा दी जा रही है? तो जिब्राइल ने मुझसे कहा, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये वो लोग हैं जो दुनिया के अंदर एक दूसरे की गीबत किया करते थे, ये उनको इसलिए ऐसी सज़ा दी जा रही है। लेकिन अफसोस की बात है मेरे भाइयों, आज हम अपनी हालतों का जायज़ा लें, आज
हमारा ऐसा कोई दिन नहीं जाता जिसमें हम अपने किसी मुसलमान भाई की गीबत ना करते। घरों, बाजारों, सड़कों, होटलों की तो बात दूर की रही, मस्जिद में बैठकर भी हम एक दूसरे की इज्जत को उछालते हैं, एक दूसरे मुसलमान की इज्जत को कम करने की कोशिश करते हैं, उसके नसब में, उसके ख़ानदान में, उसके कामों में ऐब टटोलने की कोशिश करते हैं। याद रखिए, एक मुसलमान की इज्जत व आबरू को उछालना ये कोई मामूली गुनाह नहीं है, बहुत बड़ा गुनाह है। हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, सही मुस्लिम की रिवायत है, एक मरतबा मैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ खाने काबा का तवाफ़ कर रहा था। आप खाने काबा का तवाफ़ कर रहे हैं, बैतुल्लाह का तवाफ़ कर रहे हैं, काबतुल्लाह का तवाफ़ कर रहे हैं, दौरान तवाफ़ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खाने काबा को मुखातब करते हैं, कहते हैं, ऐ काबा तू कितना अजीम है, तेरा मुकाम कितना अजीम है, तेरी खुशबू कितनी अजीम है, वल्लाह तुझसे बढ़ करके एक बंदे, एक मोमिन का मुकाम बुलंद है, तुझसे बढ़ करके एक मोमिन का मुकाम तुझसे बढ़ करके। आपने फरमाया तुझे तो सिर्फ एक नाहियत से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अजीम करार दिया है, लेकिन एक मोमिन, एक मुसलमान के हुर्मत को, उसकी अजमत को अल्लाह तबारक व तआला ने तीन एतबार से अजीम करार दिया है। सही मुस्लिम की रिवायत, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक मुसलमान को, एक मुसलमान पर दूसरे मुसलमान का खून, उसकी इज्जत और उसकी माल और दौलत हराम है। एक मुसलमान ना दूसरे मुसलमान का ना हक खून कर सकता है, एक मुसलमान दूसरे मुसलमान का ना हक माल नहीं अड़प सकता, और ना ही एक मुसलमान किसी दूसरे मुसलमान भाई की इज्जत और आबरू को उछाल सकता है। मेरे भाइयों, बड़ी ताज्जुब की बात है, वो मुसलमान, वो ईमान वाला जिसकी अजमत काबतुल्लाह से बढ़ करके हो, उसकी अजमत, उसकी इज्जत को पामाल करना और उसको जलील करने की कोशिश करना हमेशा हमारी फिक्र लगी रहती है, इससे बचने की कोशिश करें। इसी तरह ज़ुबान के गलत इस्तेमाल में से एक झूठ बोलना भी है, और झूठ बोलना आज बच्चे से लेकर बूढ़ा सारे लोगों के अंदर ये चीज़ आम होती नज़र आ रहा है। और जब से मोबाइल फ़ोन की इजाद हुई है, उस वक्त से गोया हमारे हाथ में एक झूठ बोलने की छोटी सी फैक्ट्री है। घर में बैठा है कहता है बाजार में, गांव में है कहता है दूसरे गांव में। मेरे भाइयों, झूठ बोलना इतना आसान हो गया है, और इंसान न जाने कितने आसानी के साथ झूठ कह देता है, कबीरा गुनाह है। फरमाया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने झूठ कहना कबीरा गुनाह है, और याद रखिए कबीरा गुनाह उस वक्त तक माफ़ नहीं होता जब तक अल्लाह तबारक व तआला से तौबा ना कर लें। और झूठ कबीरा गुनाह भी है, और इसका ताल्लुक हुकूक निबास से भी है। अब मैंने आपसे झूठ कहा, अल्लाह के सामने आकर मैं माफ़ी मांग रहा हूँ, आप जिंदा हैं, मैं अल्लाह से माफ़ी मांगूँ, माफ़ी मिलने वाली नहीं है। जब तक आपसे मिल करके मैं अपने झूठ का एतराफ़ नहीं करता, आपसे माफ़ी नहीं मांग लेता, उस वक्त तक मुझे माफ़ी मिलने वाली नहीं है। लेकिन आज माशरे के अंदर झूठ आम होता हुआ नज़र आ रहा है। याद रखिए, अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया लअनतुल्लाहि अलल काज़िबीन, झूठों पर अल्लाह की लानत है। अल्लाह तबारक व तआला झूठों पर लानत करता है, और झूठ इतनी बुरी चीज़ है, इतनी बुरी चीज़ है कि अल्लाह तबारक व तआला ने सिर्फ झूठ से ही नहीं रोका, बल्कि अल्लाह तबारक व तआला ने झूठे लोगों की सोहबत से भी रोका है। फरमाया या अय्युल्लज़ीन आमनु तक़ुल्लाह व कूनू मअस्सादिकीन, ऐ ईमान वालों, अल्लाह से डरो, अल्लाह का खौफ अपने दिल में पैदा करो, और याद रखना हमेशा सच्चों के साथ रहें, सच्चों की सोहबत इख्तियार करो। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इन सिद्क यहदी इलल बिर व इन अल बिर यहदी इलल जन्ना, बेशक सच्चाई इंसान को नेकी की तरफ ले जाती है, और नेकी इंसान को जन्नत की तरफ ले जाती है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक आदमी सच बोलता जाता है, बोलता जाता है, उसकी सिफत सच्चों में से हो जाती है, तो अल्लाह तबारक व तआला के यहाँ उसका नाम सच्चों में लिखा जाता है, उसका नाम सच्चों में लिखा जाता है। और फरमाया कि झूठ बोलना ये इंसान को गुनाह की तरफ ले जाता है, और गुनाह इंसान को जहन्नम की तरफ ले जाता है, और इंसान दुनिया के अंदर झूठ बोलता जाता है, बोलता जाता है, हत्ता कि अल्लाह तबारक व तआला के नज़दीक लिख दिया जाता है कि ये झूठा है, और झूठों में उसका नाम शुमार कर लिया जाता है। और एक बात ये भी याद रखें, झूठा होने के लिए इतना काफ़ी नहीं है कि आप कोई झूठी बात कहें, हकीकत हाल
के बरअक्स कोई बात करना ये झूठ है। अगर आप झूठ बोले तभी झूठे नहीं हैं, बल्कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कफा बिल मरई कज़िबन अन युहद्दिस बिमा समिया, आदमी के झूठा होने के लिए इतनी सी बात भी काफ़ी है जो कुछ सुने बयान करता चला जाए। जो कुछ सुना अब उसकी तहकीक करने वाला ही नहीं है, बग़ैर तहकीक के सुनी हुई बातों को लोगों में शेयर करना, लोगों में आम करना, ये भी झूठा है। इसीलिए झूठ से बचें, झूठ बहुत बुरी चीज़ है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी फरमाया कि ऐसे शख्स के लिए हलाकत हो, अल्लाह तबारक व तआला ऐसे शख्स को बर्बाद कर दे जो महज लोगों को हंसाने के लिए झूठ बोलता है। आज कुछ मसखरे लोग माशरे में पाए जाते हैं, उनका काम ही हंसाना होता है, उनका काम ही हंसाना, दो चार लोग मिलेंगे उसको पकड़ करके लाएंगे, भाई हंसाने वाला है, बहुत अच्छी तरह हंसाता है। अब वो झूठी सच्ची बातें इधर उधर की कहानियाँ अपने ऊपर फिट करके आपको हंसाने के लिए झूठ बोलेगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो महज लोगों को हंसाने के लिए झूठ बोलता है अल्लाह तबारक व तआला उसे बर्बाद कर दे। आपने तीन मरतबा कहा उसको बर्बाद कर दे, बर्बाद कर दे, बर्बाद कर दे। लेकिन आज इंसान जब बात करता है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था मन समत नजा, जो खामोश रहा उसने नजात पाई। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जवानुल कलीम थे, आपके अल्फाज कम होते थे उसके माने ज़्यादा होते थे। आपने हर किस्म की बुराई का सद्देबाब कर दिया। आपने फरमाया जो खामोश रहा उसने नजात पाई। अगर इंसान खामोश बैठा रहे ना उससे झूठ का इम्कान है, ना उससे गीबत का इम्कान है, ना ही उसकी ज़ुबान से किसी और को तकलीफ़ पहुँचने का इम्कान है। इसीलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मन समत नजा, जो खामोश रहा उसने नजात पाई। तो और एक बात आखिरी एक बात सुन लें कि इंसान जब बात करता है, माशरे के अंदर कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो बहुत बड़बड़े होते हैं, उनका काम ही है बात करना, सामने वाले को पका देना। जब ऐसे बात करने वालों से आप मुलाकात करें, वो बात करता जा रहा है, करता जा रहा है, करता जा रहा है, खामोशी के साथ सुन रहे हैं। अगर बीच में आप उससे कह दें कि भाई अब तू जो कुछ भी कहेगा वो लिखा जाएगा, तो फौरन खामोश हो जाएगा और पूछेगा आपसे क्या बोलूँ। पहला सवाल उसका क्या होगा, मैं क्या बोलूँ, क्योंकि अब वो खबरदार हो गया, अब उसने समझ लिया मेरी हर बात नोट होने वाली है, इसीलिए मुझे अब सोच कर बोलना है। और यही बात अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद सूरह काफ़ के अंदर फरमाया मा यनफिदु मिन क़ौलिन इल्ला लदैहि रक़ीबुन अतीद। इंसान बात करने के लिए अपनी ज़ुबान को खोलता है, उससे पहले लिखने वाले फरिश्ते वहाँ पर मौजूद होते हैं, जो कुछ कहेगा सारी चीज़ें लिखी जाएंगी और रोज़े क़यामत उसके पूरे रजिस्टर को उसके सामने पेश किया जाएगा। फ़लाँ दिन फ़लाँ वक्त फ़लाँ के साथ तूने इस तरह गुफ्तगू की थी, फ़लाँ का दिल तूने दुखाया था, फ़लाँ को तूने गाली दी थी, फ़लाँ की गीबत की थी, फ़लाँ पर झूठा इल्ज़ाम लगाया था, वो सारी चीज़ें हमारे सामने पेश कर दी जाएंगी। इसीलिए किसी कहने वाले ने बड़ी पते की बात कही, कहता है जब भी बोलो तोल कर बोलो, जब भी बात करना हो पहले तोलो फिर बोलो। बोलने के बाद सोचना ये असल चीज़ नहीं है, बल्कि बोलने से पहले सोच करके बोलना ये असल चीज़ है। इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि जब कभी कोई मुझसे मुलाकात के लिए आता है, कोई सवाल करता है, कोई बात करना चाहता है, तो पहले मैं सोचता हूँ इस जगह मेरा कहना मुनासिब है या खामोश रहना मुनासिब है। अगर कहना मुनासिब हो तो मैं कहता हूँ, खामोश रहना मुनासिब है तो मैं खामोश हो जाता हूँ। तो ये चंद बातें थी आज माशरे के अंदर जो ज़ुबान का गलत इस्तेमाल होता है। इसी तरह ज़ुबान के गलत इस्तेमाल की एक लंबी फहरिस्त है, इंशाल्लाह आगे कभी आपके सामने बात रखी जाएगी। अल्लाह ताला से मैं दुआ करता हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला हम तमाम को अल्लाह तबारक व तआला की दी हुई नियामतों का सही इस्तेमाल करने और सही जगह उसका इस्तेमाल करने के अल्लाह तबारक व तआला हमें तौफीक अता फरमाए। अल्लाह रब्बुल आलमीन ज़ुबान का सही इस्तेमाल करने और उसके ज़रिए अपनी आखिरत को संवारने की हमें तौफीक अता फरमाए। आमीन व आखिर दवाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।